हाँ सर पक्का? हाँ सर हाँ। समझ लो। ये राज्यसभा है, ये लोकसभा है, ये मेरी मेन सजमोहन एमपी जो रोटी जो है उनका सिटिंग अरेंजमेंट सारा जो है मौका पे बनाते हैं। ओरिजिनल राज्यसभा का यहीं और जो राज्यसभा है इतना बड़ा पवित्र काम आपके हाथों से हो रहा है भाई। कितना समय हो गया है? लगभग कंप्लीट कर दिया। गाड़ी समय पे चल रही है आप लोगों की? फुल हाँ। लेवल से कितना? ये लगभग 7.5 मीटर है। दिखते रहिए क्या क्या कर रहे हो। हाँ, अब काम आएगा।